Hello, my name is Dr. Anshu Maneja Arora. I am a practicing pulmonologist in Gurgaon, and today we are here to discuss cough. Cough, which is chronic, यानी the cough जो कि 4 हफ्तों से ज़्यादा लास्ट करता है। आज हम बहुत ही सिंपल वर्ड्स में क्रॉनिक कॉफ के कॉजेज़ के बारे में बात करेंगे ताकि आप ये जान सकें कि आप इसको मैनेज करने के लिए क्या स्टेप्स लें। क्रॉनिक कॉफ, जैसे कि मैंने कहा, इज़ अ कॉफ विच लास्ट मोर देन 4 वीक्स इन ड्यूरेशन। ये ड्राई कॉफ हो सकता है, ये बलगम वाला कॉफ हो सकता है। ये कॉफ दिन में किसी पर्टिकुलर टाइम या सीज़न में किसी पर्टिकुलर सीज़न में आ सकता है। खांसी के बहुत सारे कारण हैं, इनमें से एक बहुत इम्पॉर्टेंट कारण है इन्फेक्शन। इसके अलावा एलर्जी, इसके अलावा लंग की कुछ डिसऑर्डर्स जिनको हम ILD या इंटरस्टिशियल लंग डिजीज़ बोलते हैं, स्मोकिंग रिलेटेड कॉफ, एस्थमा रिलेटेड कॉफ एंड इन्वायरमेंटल कॉफ, यानी हमारे आसपास की इन्वायरमेंट से रिलेटेड, हमारी वर्क एक्सपोजर से रिलेटेड कॉफ। कुछ और कारण भी खांसी के होते हैं, जैसे कि एसिडिटी के कारण, विच इज़ एसिड रिफ्लक्स डिजीज़ या GERD, और नाक की काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स, एलर्जिक राइनाइटिस, पोस्ट नेजल ड्रिपिंग, इनके कारण भी खांसी आ सकती है। कुछ अन्य कारण जैसे कि लंग कैंसर्स, थ्रोट प्रॉब्लम्स, ये लेस कॉमन कॉजेज़ हैं, बट ये भी कॉजेज़ ऑफ लॉन्ग स्टैंडिंग कॉफ हैं। अगर आपको खांसी है जो कि मौसम के हिसाब से आती जाती है, सर्दी का मौसम शुरू होता है तो आ जाती है, पतझड़ का मौसम शुरू होता है तो आ जाती है, फ्लावर्स ब्लूम करते हैं तो आ जाती है, देन चांसेस आर मोर कि ये सीजनल, इंटरमिटेंट, एस्थमा रिलेटेड या एलर्जी रिलेटेड खांसी हो। ऐसे में आप अपने इन ट्रिगर्स को, जिनके कारण ये खांसी आ रही है, उनको पहचानने की कोशिश करिए। अगर आपकी खांसी का एक पैटर्न है जिसमें वो आती है, कुछ समय तक परसिस्ट करती है, दवाई लें तो जल्दी चली जाती है, ना लें तो भी अपने आप चली जाती है, तो चांसेस ज़्यादा हैं कि ये एलर्जी रिलेटेड है। आप अपने डॉक्टर के पास जाइए, एलर्जी के लिए इवैल्यूएट कराइए। समटाइम्स वी डू अ लंग फंक्शन टेस्ट, उसको करने से वी विल बी एबल टू बी इन अ बेटर पोजिशन टू टेल यू कि कहीं ये एस्थमेटिक कॉफ तो नहीं है। कुछ खांसी ऐसी होती हैं जिनके अंदर पेशेंट को हमेशा बलगम निकलती है। बलगम की क्वांटिटी कम भी हो सकती है, ज़्यादा भी हो सकती है। अगर ये कम क्वांटिटी में स्पूटम प्रोडक्शन कर रही है, ये खांसी आपको 2-3 महीने से ही है, इसके साथ वेट लॉस है या कभी खून जैसा या लाल रंग बलगम में आया है, तो TB जैसे इन्फेक्शंस को रूल आउट करना बहुत ज़रूरी है। इनफैक्ट 2 हफ्तों से ज़्यादा की खांसी में हमें TB को रूल आउट करना इंडिया में बहुत ज़रूरी है। सो इन्फेक्शंस जब बलगम एसोसिएटेड होती है, उसमें ज़्यादा लाइकली कॉजेज़ हैं। कुछ ऐसे इन्फेक्शंस भी होते हैं जो बचपन से बार बार लंग्स में इन्फेक्शंस होते रहते हैं। ऐसे में ब्रोंकिक्टिसिस नाम की एक कंडीशन डेवलप हो सकती है जिसमें भर भर के बलगम निकल सकती है। पेशेंट्स ऑफन कंप्लेन कि किसी एक पर्टिकुलर पोजीशन में उनको खूब सारी बलगम निकलती है। पेशेंट्स का वेट जो है वो यूजुअली लोअर साइड पे रहता है, ज़्यादा वेट गेन नहीं कर पाते, छाती में दर्द, बुखार बार बार आना जाना, ये भी कॉमनली होता है। ऐसी खांसी को हमें चेस्ट एक्सरे करके और एग्जामिनेशन करवा के डायग्नोस टाइम पे करवाना बहुत ज़रूरी होता है ताकि हम फर्दर लंग डैमेज को अवॉइड कर सकें। इसीलिए इन्फेक्शंस जैसे कि TB, इन्फेक्शंस जैसे कि ब्रोंकिक्टिसिस रिलेटेड इन्फेक्शंस, निमोनिया जो कि अन्य बैक्टीरियल इन्फेक्शंस के कारण होता है, इन सब में यूजुअली बलगम वाली खांसी आती है। तो अगर आपको बलगम है, अगर वो पीली है, हरी है या उसमें कोई भी कलर में चेंज हुआ है, तो आपको इन्फेक्शंस की तरफ ध्यान देकर एग्जामिनेशन करवाना चाहिए। एक तीसरा सब ग्रुप होता है जिसमें खांसी स्मोकिंग के कारण होती है। ये COPD पेशेंट्स होते हैं। स्मोकिंग
खुद करने से या हेवी एक्सपोजर स्मोकिंग का पैसिवली होने से भी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। इसके साथ साथ इंडस्ट्रियल स्मोक, चूल्हे का धुआं, हुक्के का धुआं, बीड़ी का धुआं, ये चीज़ें भी इस प्रॉब्लम को कर सकती हैं। इस प्रॉब्लम में पेशेंट्स को यूजुअली सुबह सुबह हल्की खांसी या हल्की बलगम रहती है, जिसको वो आम खांसी मान के चलते हैं। आगे बढ़ने पे सांस फूलने की परेशानी भी शुरू हो जाती है और उनको सांस लेने में, सीढ़ी चढ़ने पे, हैवी वेट उठाने पे या एडवांस केसेस में अपने कपड़े पहनने, नहाने, कंघी करने पे भी खांसी हो सकती है। These patients need a proper examination, pulmonary function testing, sometimes x-rays, and we can easily diagnose them और इसका ट्रीटमेंट सही फॉर्म में शुरू किया जा सकता है। जो खांसी हमारे को खाने से रिलेटेड है, जैसे कि हमने खाना खाया, ज़्यादा खा लिया, उसके बाद खांसी छिड़ गई, या बहुत देर गैप हो गया खाने में और फिर खांसी छिड़ गई, साथ में हार्ट बर्न या छाती में जलन की परेशानी हुई, आवाज़ बदलने की परेशानी हुई, उसमें हमें एसिडिटी रिलेटेड या गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज़ GERD रिलेटेड खांसी के बारे में सोचना चाहिए। इसके अलावा कुछ पेशेंट्स को नाक की परेशानियों के कारण खांसी होती है। ये बहुत ही कॉमन सब ग्रुप है। नॉर्थ इंडिया में एलर्जीज़ के साथ साथ एलर्जिक सीजन में पहले एक्सेसिव स्नीजिंग, सुबह सुबह उठने के बाद 10-15 छींकें एक साथ लगातार आ जाना, नाक आगे से बहना या ब्लॉक हो जाना और नाक के पीछे रेशा गिरना, ये कॉमन अकम्पनीमेंट्स हैं इस खांसी के। अगर आपको ये सारी परेशानी हो रही है और साथ में एक खांसी है जो इरिटेबल है, कभी भी छूट जाती है, एक बार छूटे तो जाने में बहुत समय लगाती है, तो आपको इस प्रॉब्लम के बारे में सोचना चाहिए और अपने ENT या चेस्ट स्पेशलिस्ट डॉक्टर के पास जाकर चेकअप कराना चाहिए। ये खांसी नाक की परेशानियों से रिलेटेड हो सकती है। खांसी बहुत सारे कारणों से होती है। इसके अलावा देयर आर मोर कॉफ कॉजेज एज वेल। कुछ मास, ट्यूमर्स, कैंसरस लीजन से एसोसिएटेड भी होते हैं, बट ऑब्वियसली वो लेस कॉमन ग्रुप में आते हैं, और जब हम बाकी सारे कॉजेज़ को एक्सक्लूड कर देते हैं तो समटाइम्स वी हैव टू इवैल्यूएट फॉर देम। एक और सब ग्रुप ऑफ पेशेंट्स है जिसमें इंटरस्टिशियल लंग डिजीज़ नाम की परेशानी होती है। इंटरस्टिशियल लंग डिजीज़ जो है वो लंग के बेड का, यानी सांस की पाइप के बाहर का लंग के जो मैटर है उसका परेशानी है। इसके अंदर लंग का बेड थिकन हो जाता है या अन्य प्रकार की परेशानियों की वजह से इसके अंदर हवा का एक्सचेंज अफेक्ट हो जाता है। इंटरस्टिशियल लंग डिजीज़ के बहुत सारे कारण हैं। इसमें भी अक्सर मरीज़ को सूखी खांसी, चलने पे सांस का फूलना, छाती में परेशानी होना, कभी कभी साथ में जॉइंट प्रॉब्लम्स, स्किन प्रॉब्लम्स का होना, ये सारी चीज़ें कॉमन हैं। ये भी एक कॉमन ग्रुप है जिसके बारे में आम लोगों को ज़्यादा नॉलेज नहीं होती, इसलिए ये निगलेक्ट हो जाता है और एडवांस स्टेजेस में पता चलता है। इंटरस्टिशियल लंग डिजीज़ के डायग्नोसिस के लिए हमारे लिए CT स्कैन एक बहुत ही यूज़फुल टूल है। अगर आपके डॉक्टर इंटरस्टिशियल लंग डिजीज़ सस्पेक्ट करते हैं तो ऐसे में वो CT स्कैन एडवाइस कर सकते हैं। खांसी के बहुत सारे कारण हैं। ये एक सिंपल ज़ुकाम, कफ, कोल्ड वाली खांसी से लेकर लंग के इन्फेक्शंस और लंग की पैरेन्काइमल प्रॉब्लम्स तक एक्सपैंड कर सकता है। अगर खांसी लंबी है और अपनी नॉर्मल दवाइयों से, ओवर द काउंटर मेडिकेशन से इसमें रिलीफ नहीं आ रहा, तो अपने डॉक्टर के पास जाके एग्जामिन कराइए ताकि इसकी सही कॉज का पता चल सके। कुछ दवाइयाँ भी खांसी करती हैं, कुछ ब्लड प्रेशर की दवाइयों से भी खांसी, ड्राई कॉफ एज अ साइड इफ़ेक्ट हो सकता है, इसीलिए प्रॉपर मेडिकल हिस्ट्री अपने डॉक्टर को बताना बहुत ज़रूरी है। Get yourself evaluated and do not ignore your chronic cough. जल्दी किसी नए टॉपिक के साथ मैं फिर आपसे मिलूँगी। Stay healthy and take care.